इसके लिए आपने करना क्या होगा, 1.5 गिलास पानी, आधा चम्मच उसमें सौंठ, 2 काली मिर्च पाउडर, 2 लौंग पाउडर, चुटकी भर दालचीनी, चुटकी भर हल्दी पाउडर और 4 तुलसी की पत्तियां। इनको बॉईल कर लीजिएगा। जब ये आधा रह जाए इसको छान लेना है और इसमें आपने 1 नींबू का रस मिलाना है और आधा चम्मच शहद। जिन लोग को डायबिटीज है वो शहद नहीं मिलाएंगे। इसको आपको सुबेरे एक टाइम लेना है और एक बार रात में लेना है खाना खाने के 40 मिनट बाद। इसको आप 3 दिन जरूर लेंगे।